मिस्टर बीन पहले बहुत चीज़ को तंग करते थे। भाई मतलब तंग में कुछ नहीं करते, कोई चीज़ खा रहा है तो उसको खाने के लिए दे देते। लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो यार। पहले बहुत तंग करते थे, कोई कुछ चीज़ खा रहा है तो खाने के लिए नहीं देते थे। आप इसको फाड़ के दे दिया।